तो स्वागत करता हूँ आप सबका एक और नई वीडियो के साथ। मेरा नाम है विकास और वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। आज की वीडियो होने वाली है एक पीसी के ऊपर, चूँकि मैंने खुद बिल्ड करवाया है। 40,000 का पीसी बिल्ड करवाया है और इसकी आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक मैंने उसे खोला नहीं है, देखा नहीं है। बनवाया था और सीधा पैक करके घर लेके आए। अभी उसकी अनबॉक्सिंग करने वाली हैं और सब मंगाया, उसका पूरा सेटअप है। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, तो वीडियो में बने रहें। तो चलते हैं आगे। तो ये रहा हमारा पीसी, तो इसको ओपन करते हैं। गेमिंग कीबोर्ड, गेमिंग माउस, ये तो ये रहा पीसी। तो आपको मैं बता दूं कि इसमें डला क्या क्या है। तो इसमें शुरुआत करते हैं मदरबोर्ड से। इसमें MSI का मदरबोर्ड डला हुआ है और इसमें रैम डली हुई है, XPG की रैम डली हुई है, वो डली हुई है XPG की रैम है 3200 वो हर्ट्ज़ वाली। और इसमें ये 1 TB हार्ड डिस्क डली हुई है। और इसमें मेन चीज़ प्रोसेसर, इसमें प्रोसेसर डल रहा है Ryzen 3200G। और ये हमारी सप्लाई डली हुई है फिंगर की। और ये इसमें एक अलग से कूलिंग फ़ैन लगा हुआ है, ये लगा हुआ है। तो बस यही सब है इसमें। और कुछ भी जानना हो तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर और भी चीज़ें लिखी होंगी। और ये हमारा मॉनिटर है, ये हमारा कीबोर्ड है, ये हमारा माउस है। ये भी बहुत बढ़िया हैं, ये जेब्रॉनिक्स के हैं। ये जो दोनों जेब्रॉनिक्स के कॉम्बो आता है इनका। और ये हमारा मॉनिटर है। तो और कुछ जानना हो तो वीडियो को तो देखा आप लोगों ने, ये रहा मेरा पीसी। तो इसमें जो जो डला हुआ है उसमें डिस्क्रिप्शन में जाइए तो चेक कीजिए क्या क्या है, और भी सारी चीज़ें होंगी इसमें। और इस पीसी को लेकर आपको कोई भी सवाल या कोई भी डाउट हो तो मुझे इस वीडियो पर कमेंट कीजिए, तो मुझे बताइए, तो मैं और भी आपको बताऊंगा। और जैसे आपको जानना हो GTA 5 या कुछ भी कैसे चलाएं
तो मुझे कमेंट कीजिए। तो ये और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।